हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज मैं आपको सर्दी खांसी के लिए एक दो आयुर्वेदिक उपाय बताती हूँ, जिसके लिए आपको 7 से 14 दाने काली मिर्च के लेकर 1 चम्मच देसी घी में भून लेना है और रात को सोते समय 1 चम्मच मिश्री में आपको चाट लेना है, खा लेना है। इससे आपकी सूखी खांसी एकदम छूट। दूसरा उपाय है अदरक रस, तुलसी रस और शहद तीनों को समान मात्रा में लेकर दिन में 2-3 बार लेना है, जिससे आपकी खांसी एकदम ठीक हो जाएगी। और अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगे तो आप प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं और लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब ज़रूर करें अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं। थैंक यू।